दोस्तों मैं लेके आया हूँ अपनी नई गाड़ी में एसेसरीज लगवाने लाजपत नगर। जैसे कि पहली एसेसरीज जो आप देख सकते हैं हमने लगवाया वो है गैलियो का डोर वाइज़र, जो क्रोम फिनिशिंग के साथ है। बहुत ही मस्त लग रहा है ये गाड़ी पे। इसके अलावा जीएफएक्स के ये मैट डलवाए हैं हमने, बहुत ही हैवी क्वालिटी में है। इसमें फ्रंट का और बैक का, जैसे कि आप देख सकते हैं, बैक साइड का मैट और डिक्की का मैट मिलता है। तो ये पूरा सेट आता है जीएफएक्स का, बहुत ही हैवी क्वालिटी में है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसके अलावा हमने लगवाया गाड़ी में मड फ्लैप, जो कंपनी से लग के नहीं आता है, ये भी हमने यहीं से लगवाया है। और जैसे कि आप देख सकते हैं भैया लगा रहे हैं। इसके अलावा हमने आई पॉप का डोर प्रोटेक्टर लगाया है अपनी गाड़ी में, ये भी यहीं से लगवाया है। तो सारी एसेसरीज़ का टोटल कॉस्ट आपको एंड ऑफ द वीडियो पता लगेगा, तो आप ज़रूर देखिएगा, आपको भी आइडिया मिल जाएगा। अगर आपके पास विंडसर है तो आप सारी एसेसरीज़ यहाँ आके ले सकते हैं। और अब मिलवाते हैं भैया से जिनकी दुकान है। भैया से लगवाया सारे एसेसरीज़, अभी नई गाड़ी ली है और सीधा भैया के पास आए हैं। और भैया की दुकान है लाजपत नगर में। शॉप का नाम है खन्ना ट्रेडर्स, लाजपत नगर में। मेरा नाम है विपिन खन्ना। ओके। कार एसेसरीज का सारा काम हम करते हैं। जो भी कार में एसेसरीज होती है ऑलमोस्ट एसेसरीज हमारे पास मिल जाती है किसी भी गाड़ी से। राइट। इनकी गाड़ी विंडसर है तो हमने विंडसर में काम किया है। राइट, तो आप जैसे देख सकते हैं, बाकी लिस्ट में अभी दिखा दूंगा आपको क्या क्या हमने लगवाया है। और फर्दर कुछ चीज़ें हैं जो भैया हमें कल भेजेंगे, जो हमने, क्योंकि हमें अभी पूजा के लिए भी निकलना है। बस बाकी सारी गाड़ियों की आप रखते ही हैं। सारे ऑलमोस्ट गाड़ी की इंडियन कार सारी, इम्पोर्टेड की भी थोड़ी बहुत होती है, लेकिन इंडियन कार सारी अवेलेबल है। राइट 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 राइट। थैंक्स अ लॉट भैया, थैंक यू। ये चीज़ें लगवाई हैं और ये कॉस्टिंग हुई है हमारी। हाँ हाँ हाँ। ये हमें एयर स्प्रे भैया ने कॉम्प्लीमेंट्री दिया है। राइट, तो दिस इज